अंदर का नज़ारा आप देख सकते हैं। जा रहा हूँ मुजफ्फरपुर से कोलकाता बाग एक्सप्रेस ट्रेन से, और अभी मैं मुजफ्फरपुर स्टेशन पे पहुँच चुका हूँ। आप मेरे बैकग्राउंड में मुजफ्फरपुर रेलवे स्टेशन देख सकते हैं और मैं निकल रहा हूँ। मेरा ट्रेन 1 घंटा लेट है, जो इंडियन रेलवे की खासियत है। 1 घंटा लेट है तो ये कुछ भी नहीं है। तो चलिए चलते हैं रेलवे स्टेशन रेलवे स्टेशन। और ये है तिरंगा हमारे देश का, जो मुजफ्फरपुर रेलवे स्टेशन पे लगा हुआ है। और ये है पुराना रेलवे स्टेशन और ये है नया वाला रेलवे स्टेशन। मुजफ्फरपुर के अंदर का नज़ारा आप देख सकते हैं। और यहाँ पे है इंक्वायरी काउंटर, जहाँ पे आप आके कोई भी चीज़ का इंक्वायरी कर सकते हैं। कोई ट्रेन का और मेरा ट्रेन आ रहा है प्लेटफॉर्म नंबर 3 पे। प्लेटफॉर्म नंबर 3 पे जाने का रास्ता है और मैं जा रहा हूँ प्लेटफॉर्म नंबर 3 पे, क्योंकि मेरा ट्रेन प्लेटफॉर्म नंबर 3 पे आ रहा है। और यहाँ बहुत ज़्यादा ठंड है और सामने होटल मीनाक्षी। प्लेटफॉर्म नंबर 3 पे है। ट्रेन जिससे हमें बहुत चला जा रहा है बाग एक्सप्रेस। और ये है मेरा बोगी। और यहाँ पर भी भीड़ और खाली वजह पर देखा हूँ सीट नंबर। बस सब हम जाते हैं अंदर। ये है समस्तीपुर स्टेशन। यहाँ भी काफ़ी ठंड है। मैं आपको बताता हूँ। और ये मैंने लिया है कॉफ़ी, बहुत ज़्यादा ठंड है। शॉप ठंड में कॉफ़ी पीने का मज़ा ही कुछ और है। है 12 और ये है बरौनी स्टेशन। ट्रेन काफ़ी लेट हो गया है। ट्रेन अपने टाइम से लगभग बहुत ज़्यादा लेट है, मतलब आई थिंक 1.5 घंटा लेट है या 2 घंटे।
12:30 हो रहा है। ये रहा हावड़ा स्टेशन, काफ़ी पीछे उतरा है, इस वजह से चल के जाना होगा। ये है हावड़ा स्टेशन और ये है हावड़ा स्टेशन। इस तरफ जाना होगा, ये 1 नंबर प्लेटफॉर्म की तरफ है और इसके अंदर जाना होगा। ये सब बैकग्राउंड हावड़ा ब्रिज इस सबवे से निकलते के साथ आपको नज़र आएगा और बस इस तरफ लगा हुआ है। आपको जहाँ भी जाना है बस कंडक्टर से जाके बोलना है, वो बस नंबर बता देगा। ये रहा और मैं